फ्रेंड, मेरा चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज हम एक 24 स्लॉट वाली मिनी सीलिंग हाई स्पीड कॉइल बनाने जा रहे हैं, जिसका आरपीएम है 1440। तो चलिए किस तरीके से बनता है, चलिए वीडियो में बने रहिए। अभी इसे बनाते हैं और आपको दिखाते हैं। इसके लिए तो हम कुछ कटे हुए इस तरह के मिलेक्स पेपर आते हैं, वो डाल देते हैं पहले पेपर में। इससे पेपरिंग कर लेते हैं। ओके दोस्तों, कुछ इस तरह से इसमें पेपरिंग कर लेते हैं। उसका बाद जानते हैं इसका डाटा क्या है। देखिए दोस्तों, ये हमारा कुछ इस तरह से पेपरिंग हो गया है। इसके लिए लगेंगे दोस्तों, देखिए 35 वायर, ये 35 नंबर है। इसमें 35 नंबर देना चाहिए क्योंकि ये हाई स्पीड है, इसीलिए इसमें 35 देना चाहिए। अब 36 डालेंगे तो ये आपको कॉइल ज़्यादा लास्टिंग नहीं होगा, कॉइल जल जा सकता है। इसीलिए हम लोग इसमें हाई स्पीड में 35 ही मारते हैं। ये 4+4 का कॉइल सेट है दोस्तों। इसमें हम रनिंग की कॉइल बनाएंगे 4 और स्टार्टिंग के बनाएंगे 4। चलिए, कुछ कॉइल किस तरह के होंगे, साइज़ होंगे, कॉइल के साइज़ लेते हैं। ये तो कॉइल हमारे ये 2 गैप छूटेगी, फिर ये 1 से 4 ये सिंगल, और फिर ये 1 से 6 में ये डबल। कुछ इस तरह के कॉइल होंगे। देखिए, कुछ हम इस तरह से इसके माप ले लिए। 1 से 4 में सिंगल, 6 से 6 में डबल। जब मैं कॉइल वाइंडिंग करूँगा तो आपको दिखा दूंगा किस तरह से डबल जाएंगे। अंदर में 2 गैप छोड़ना है आपको। कुछ इस तरह के हो जाएंगे, जो कि रनिंग में टर्म्स होंगे 240 और स्टार्टिंग में होंगे 220। देखिए दोस्तों, हम कॉइल बनाने जा रहे हैं। कुछ इस तरह के हम ये फार्मा में हम साइज़ लेके एक कर रहे हैं। इसमें देखिए हमारा ये डिजिटल मीटर भी हम पूरा काउंट करके इसमें बनाते हैं। ये हम ये बनाएंगे 240 टर्म्स। पीछे हमारे पास ये हैंड ग्राइंडर है। देखिए दोस्तों, हमने कॉइल कुछ इस तरह से रेडी कर लिया है। इस तरह के हमारे रनिंग के लिए 4 कॉइल बनाने पड़ेंगे और स्टार्टिंग के लिए 4। मैं सिंगल कॉइल ही बना रहा हूँ, बाद में कनेक्शन करूँगा, इसलिए हम अलग अलग कॉइल बना रहे हैं, इसे 4। इसके हमने लंबाई का तकरीबन रखे इस तरह से, कुछ 8 इंच। अब अपनी कॉइल के हिसाब से माप लेके बनाइएगा। मेरा इसमें 8 इंच बैठता है तो मैं 8 इंच का ही कॉइल बनाया हूँ। अब चलिए कॉइल को डालते हैं, देखते हैं किस तरह से कॉइल बैठेगा। अब किसी भी गैप में पहले आप ले लीजिए। चलिए, मैंने एक गैप में इस तरह से पहले एक कॉइल डाल दिया हूँ। इसे मैं अभी कुछ इस तरह के लॉक डाल रहा हूँ। देखिए, और एक दो गैप जाएगा, फिर ये उसके नेक्स्ट वाला बैठेगा। यानी कि पहला कॉइल को आप 1 पकड़िए, पहला को 1 मान लीजिए। 1 2 3 4, 1 से 4 में एक कॉइल बैठ गया, 2 अंदर में गैप रह जाएंगे दोस्तों। ये चीज़ को याद रखिएगा, 2 अंदर में गैप बैठेगा। ये हमने 2 को गैप कर दिया हूँ। और फिर इस कॉइल को आप अपने आगे की ओर इसको मोड़ना है, इस तरह से क्लॉकवाइज आगे की तरफ, और फिर मोड़ के इसके आगे वाले में बैठाना है। इस जो कॉइल बैठा है इसके आगे वाले में बैठेगा दोस्तों। फिर मैंने इसे इस तरह से लॉक डाल दिया, और फिर ठीक जो पहले कॉइल बैठाया था उसका पिछले वाले कॉइल में फिर मैं इसे इस तरह से डाल देता हूँ।
ये देखिए दोस्तों, कुछ इस तरह से मैं कोयल का बैठा रहा हूँ और फिर उस कोयल को फिर दोबारा फिर आगे की तरफ मोड़ना है आपको। इस तरह से फिर मोड़ के ये जो हमने अभी 1 से 6 वाली कोयल बनाए थे, इसमें फिर ये डबल जाएगा। ये देखिए दोस्तों, 1 से 6 वाले में मैंने इस तरह से डबल डाल दिया। फिर मैं इसे बढ़िया से लॉक कर देता हूँ। फिर आखिरी वाले में बैठा रहा हूँ, देखिए 6 वाले में। कुछ दिक्कत आए तो इस तरह से मैं बांस की लकड़ी लेके इसे इस तरह से मैं धीरे धीरे डाल दूंगा ताकि ये कोयल ना कटे। मैं इसमें बिल्कुल लोहे का स्क्रू ड्राइवर वगैरह यूज़ नहीं करूँगा। ये देखिए बिल्कुल ही आसानी से आ गया गैप में। फिर इस तरह से मैं इसे भी लॉक कर देता हूँ। देखिए दोस्तों, 1 से 4 में सिंगल, 6 से 6 में आपका ये डबल आ गया कोयल। ये 2 हमारे अंदर का ये ब्लैंक रह जाएंगे। चलिए मैं इसी तरह से वीडियो को शॉर्ट करते हुए सारे कोयल को इसी तरह से बैठा के आपको रेडी करके दिखा रहा हूँ। वीडियो पे बने रहिए। हाँ दोस्तों, जब दूसरा कोयल आप बैठाएंगे तो कुछ एक बात का ध्यान रखिएगा। ये मैं जो कोयल बनाता हूँ बहुत ही सिंपल आसान सा तरीका है, इसीलिए आपको बहुत समझने में थोड़ा दिक्कत नहीं होगा। थोड़ा बहुत आप इसे ध्यान लगा के देखिएगा, तुरंत आ जाएगा। अब देखिए हमने बैठा लिया। अभी हम एक कोयल को गैप छोड़ेंगे, फिर यहाँ से बैठाएंगे हम कुछ इस तरह से। इस कोयल से फिर 2 गैप करेंगे अंदर। ये देखिए, फिर 1-2 गैप करेंगे। यहाँ 1 गैप छोड़ दिए, एक कोयल बैठाएंगे, 1 गैप छोड़ के फिर हम दूसरे से बैठाएंगे, फिर 2 गैप छोड़ेंगे अंदर में। फिर 1 से 4 हम इस तरह से कोयल को कुछ इस तरह से हमने डाल दिए। फिर मैं इसे लॉक डाल दे रहा हूँ, जो कि हमने आगे वाली कोयल में भी जिस तरह से डाले थे। फिर वही फार्मूला होगा दोस्तों, इसे क्लॉकवाइज आगे की तरफ मोड़ना है और फिर जिसमें बैठा हूँ उसका आगे वाले घाट में फिर बैठ जाएगा इस तरह से। और फिर ठीक इसके पीछे वाले में बैठेगा दोस्तों, यानी कि 1 से 6। ज़्यादा दिक्कत नहीं है दोस्तों, ये बहुत ही सिंपल है। मैंने इस तरह से इसे लॉक कर देता हूँ दोस्तों। फिर दोबारा वही फार्मूला होगा जो पहले कोयल में बैठाया था हमने। फिर इस तरह से क्लॉकवाइज कोयल को जिस तरह से टान ले, फिर इस तरह से फिर इस तरह से आगे की ओर मोड़ के इसे 6 में फिर डालना है। देखिए दोस्तों, 6 वाले घाट में फिर से डाल दिया हूँ। अब बाकी के 2 कोयल इसी तरीके से बैठ जाएंगे दोस्तों। सारा का सारा कोयल इसी फार्मूला के साथ बैठेंगे। देखिए दोस्तों, ये हमारे रनिंग वाली कोयल सारे सेट हो चुका है। ये कुछ इस तरह से हमने कोयल सेट कर लिया है।
अब चलिए स्टार्टिंग वाले बैठाएंगे तो आपको दिखाएंगे किस तरह से बैठेगा ये। दोस्तों हम स्टार्टिंग वाले कॉइल बैठाएंगे जो कि इसमें टर्म से 220 लेंथ वही रखा है हमने। अब चलिए किस तरह से बैठेगा आपको दिखाते हैं। जो हमने एक वाले में जो सिंगल रखे थे टर्म्स, जो हमने पहले कॉइल जो बैठाए सिंगल वाले हैं जो, उससे हम फिर लॉक को इस तरह से निकाल देंगे और फिर इधर के लॉक को इस तरह से निकाल देंगे। जो सिंगल वाले थे इसे हम इस तरह से निकाल देंगे और देखिए इसे हम कुछ सेपरेशन पेपर काट के इसके ऊपर कॉइल को ढक देंगे ताकि ये रनिंग स्टार्टिंग कॉइल एक ही गैप में बैठेंगे तो कि ये शॉर्ट ना हो। इस तरह से हमने कुछ सेपरेशन डाल दिए हैं। जो पहले वाली कॉइल थी सिंगल डाले थे उसमें, और इसके बाद वाली भी हम जो दूसरे कॉइल है उससे सिंगल वाले में हम सेपरेशन डाल देते हैं। और जो बीच के जो डबल वाले हैं बीच में छूट जाएंगे 2 गैप, और फिर हम कॉइल को कुछ इस गैप से हम शुरू करेंगे। इससे जो सेपरेशन दिए हैं सिंगल वाले में फिर से हम डबल डाल देंगे इसमें। ये हो गया हमारा सिंगल। जो रनिंग वाले सिंगल थे इसी में हमने स्टार्टिंग के भी डाल दिए हैं। इसे हम फिर इस तरह से लॉक कर देंगे। इस तरह से लॉक हो गया। फिर इसमें जो हमने सेपरेशन डाले हैं जो पहले सिंगल बैठाया था उसमें फिर इसे हम रनिंग वाले में फिर स्टार्टिंग को भी डाल देंगे। और इसे भी हम इस तरह से लॉक कर देंगे। फिर वही फार्मूला होगा हमारा, से क्लॉकवाइज आगे की ओर मुड़ेंगे और फिर जो ये अब 1 से जो 6 में फिर हम डबल डालेंगे कुछ इस तरह से। कुछ इस तरह से हम इसे क्लॉक पहले फंसा देते हैं, फिर इधर भी हम 6 में फिर इधर इस तरह से डाल देते हैं। फिर दोस्तों देखिए इस तरह से हम फिर इससे पहले के जैसे हमने इस क्लॉकवाइज डाले थे ठीक उसी तरह से ये 6 वाले में हम फिर इसे डबल कर देंगे। हमने इसे लॉक कर लिया है इस तरह से, और फिर 6 में हम डबल करेंगे इसे। ये कुछ इस तरह से हम लकड़ी के सहायता से इसे हम इस तरह से डाल लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा पहला कॉइल बैठ चुका है स्टार्टिंग का। सारे कॉइल इसी तरह से बैठेंगे दोस्तों। देखिए दोस्तों हमने जो पहला कॉइल बैठाया था सो शायद आप लोग को कुछ समझने में दिक्कत होगा, सो मैं लास्ट वाला कॉइल को फिर से बैठा रहा हूँ। आप लोग ध्यान से देखिएगा और चीज़ को थोड़ा समझिएगा। ये देखिए पहले वाला जो रनिंग वाला है सिंगल वाला, इसमें हम वर्टेक्स पेपर इस तरह से कुछ सेपरेशन डालेंगे। और इसे मैं थोड़ा वीडियो को थोड़ा सामने से नज़दीक से कर रहा हूँ, शायद पहले आपको देखने में कुछ दिक्कत हुआ होगा दोस्तों। ये देखिए, और उसके बाद ये जो स्टार्टिंग वाली कॉइल है उसे आप ये सिंगल वाले में पहला इस तरह से डालें। इसमें आपको बारीक से दिखा रहा हूँ, और ये लॉक डाल दें। थोड़ा वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है दोस्तों, लेकिन वीडियो को पूरा देखें। फिर इसमें भी ये 2 गैप आ गया है अंदर, फिर ये चौथे वाले में 1 से 4 में फिर हमने रनिंग स्टार्टिंग का डबल हो गया है। और ये दोस्तों फिर वही फार्मूला होगा आपका, जो क्लॉकवाइज राइट हैंड की ओर आगे की ओर मुड़िएगा। इसे इस तरह से 6 में सिंगल, इस तरह से कुछ लॉक देके फिलहाल अभी जाम कर रहा हूँ।
फिर ये 6 में फिर इसे सिंगल इस तरह से कोयल को इस तरह से टान लीजिएगा। फिर इसे फिर आगे की ओर मोड़िएगा इसे। फिर मैं इस लॉक को निकाल के फिर इसमें डबल डाल रहा हूँ। आपको वीडियो कोई भी समझ में ना आए, चाहे कुछ दिक्कत हो, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, हम आपको पूरा सॉल्व करेंगे, आपको पूरा वीडियो बनाने में मदद करेंगे। देखिए दोस्तों, इधर का भी हमने 6 में फिर इसे डाल दिया। और दिक्कत हो तो लकड़ी का ही इस्तेमाल कीजिएगा। आप ये ट्विज़र वगैरह इसको डबर यूज़ करेंगे तो फिर ये तार कट जाएगा, फिर आपका कोयल फिर डैमेज हो जाएगा। तो दोस्तों देखिए, हमने रनिंग स्टार्टिंग का 4 का सेट हमने डाल लिया है। अब चलिए इसे में हम कैसे बांधना है, कनेक्शन कैसे करना है, हम दिखाएंगे। देखिए दोस्तों, कुछ इस तरह का हमने सेपरेशन पेपर काट रखे हैं और जो रनिंग स्टार्टिंग के कोयल है इसके बीच में हम ये सेपरेशन डालेंगे ताकि ये कोयल आपस में ये टच ना हो और ये कोयल ना जले, रनिंग स्टार्टिंग कोयल शॉर्ट ना हो। इस तरह से हम सारे कोयल के गैप में इस तरह से हम सेपरेशन डालेंगे। क्योंकि आज मेरे पास कॉटन टेप जो ख़त्म हो चुका है, नहीं तो हम कॉटन कपड़ा ही टेप ही डालते हैं इसमें, तो इस तरह से हम इसे ब्लॉक पेपर ही डाल रहे हैं। देखिए दोस्तों, कोयल को हमने सेपरेशन पेपर डाल के अब इसे हम कुछ इस तरह से सिलाई करेंगे। इस तरह से हम ये धागे से बांध देंगे। देखिए दोस्तों, हमने कुछ इस तरह से हमने ये बांध लिया। इसे हमने कुछ इस तरह से सिलाई कर लिया। कुछ कोयल को हम इस तरह से प्लास्टिक का थोड़े से मार के कुछ इस तरह से हम कुछ इसे बिठा देंगे ताकि पूरा सेट हो जाए। चलिए दोस्तों, अब इधर हम कनेक्शन करते हैं। देखिए दोस्तों, इस कोयल में भी हम सारे इसमें सेपरेशन डालेंगे कोयल पे, उसके बाद आपको कनेक्शन दिखाएंगे। देखिए दोस्तों, हमने सारा सेपरेशन डाल लिया। अब चलिए कनेक्शन देखते हैं। और इस कोयल, देखिए दोस्तों, ये पहला कोयल का हम इसे बाएं हाथ की तरफ जो है बटन, इसको हम इसे दाग मार के छोड़ दिए हैं। अब इसे आगे वाली हम टॉप को कुछ इसके इस तरह से आगे वाली कोयल में हम इसे इस तरह से जोड़ देंगे। फिर इसके जो पीछे वाली है, इसे मैं बाएं हाथ की जो तार है, फिर इसके इस अगले कोयल के बाएं तरफ की तार में जोड़ दूंगा इस तरह से। इस तरह से जोड़ दूंगा। तो बाएं वाले कोयल का तार है, इस तरह से बाएं वाले में जाएगा अगला कोयल का। फिर ये इस कोयल का टॉप और इस कोयल का टॉप, इसे भी मैं जोड़ दूंगा। ये देखिए इस तरह से। देखिए दोस्तों, ये हमारा 2 कॉइल बच गया है, 2 तार सिंपल ही बच गया है। ये बाएं हाथ की तरफ इस कॉइल में बचा है और इस कॉइल में बाएं हाथ की तरफ बचा है, यानी हमारे ये 2 वायर का कनेक्शन इसमें से निकल जाएंगे। हाँ दोस्तों, सारे जॉइंट को आप इस तरह से लाइटर से जला लें। जलाने के बाद कुछ इस तरह से आप इसे साफ कर लें। और इसे मैं तो आयरन से सोल्डरिंग ही कर देता हूँ। ये देखिए कुछ इस तरह से मैं आयरन से सोल्डरिंग कर देता हूँ।
ताकि जॉइन में कार्बन ना आए। आप लोग भी सोल्डिंग कर दीजिएगा ताकि कॉइल में कभी कार्बन नहीं आएगा। देखिए दोस्तों, ये सारे हमने इससे ज्वाइन कर दिए हैं। अब ये 2 तार हमारे रनिंग के निकल गए हैं। अब सेम फार्मूला स्टार्टिंग वाले में भी करेंगे वही। तो हमने जो पहला यहाँ से, देखिए दोस्तों, हमारा रनिंग के 2 यहाँ से जो 2 तार निकला है, अब हम स्टार्टिंग वाली लेंगे। अब इस कोयल से इसकी ये जो निकला है इसकी सिर्फ आगे वाली से लेंगे, इसको लेंगे। इससे हम फिर इस तरह से हम इसे इस तरह से हम कुछ गांठ मार के छोड़ दिए, दाग दे के छोड़ दिए। और फिर हम उसी तरह से दोस्तों ये जो हम टॉप वाली है इसे हम टॉप में जॉइन कर देंगे और बटन में जॉइन करेंगे। ये देखिए दोस्तों, जो इस कोयल की जो राइट हैंड की ओर है, हम अगले कोयल के राइट हैंड वाले से हम इस तरह से जोड़ देंगे। और जो फिर इस कोयल के जो बाएं हाथ वाली वायर है, इसे हम अगले कोयल के बाएं हाथ वाली वायर से हम इस तरह से इसे जोड़ देंगे। फिर ये कोयल के अगला कोयल हम फिर इस कोयल के अगले वाले कोयल में जोड़ देंगे। देखिए दोस्तों, फिर इस कोयल के हमने आगे वाली जो राइट हैंड की वायर है उसे हमने लेके फिर इस कोयल की हमने उसके आगे वाली कोयल के हमने राइट हैंड वाले में हम इसे डाल देते हैं, इस तरह से ज्वाइन कर देंगे। तो फिर बचेगा हमारा 2 वायर, जो कि ये हमारे पहले जो छोड़ा था वो लेफ़्ट की ओर है और ये आखिरी वाला ये भी लेफ़्ट की ओर है। तो ये हमारा हो गया कनेक्शन के वायर। देखिए दोस्तों, हमने सारे जॉइंट इस तरह से कर लिया है। अब इसे हम 3 वायर में भी लूप निकाल सकते हैं और 4 वायर में भी इसे कनेक्शन निकालते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज हम 4 वायर में ही इसको सिंपली निकालेंगे कनेक्शन। अगले वीडियो में फिर हम आपको 3 वायर में दिखाएंगे। आज तो सिंपल 4 कनेक्शन में ही निकालते हैं, 4 तार में। देखिए दोस्तों, ये रनिंग वाली वायर में हम इस तरह 1 नंबर पाइप डालेंगे, स्लिपिंग पाइप। इस तरह 1 नंबर पाइप डाल रहे हैं स्लिपिंग। रनिंग वाले में हम इस तरह हम येलो तार रखे हैं। मैं तो अपना हर वायर में इसे सोल्डिंग करता हूँ। इस तरह से तार को निकाल रहे हैं, इतना लंबा छोड़ेंगे। अब ये स्टार्टिंग वाली सारे हम इस तरह से 2 तार निकाल लेते हैं। देखिए दोस्तों, हमने 2 रनिंग का 2 स्टार्टिंग का वायर निकाल लिया है। अब इसमें हम 2 नंबर का पाइप स्लिपिंग डालेंगे और इसे हम सिलाई कर देंगे, इसे हम बांध देंगे धागे से। सारे वायर में हम इस तरह के 2 नंबर के पाइप डालेंगे दोस्तों। देखिए इस तरह से। देखिए दोस्तों, सारे हमने वायर पे इस तरह के पाइप चढ़ा दिए हैं। अब इसे हम बांधेंगे और आपको कनेक्शन दिखाएंगे। देखिए दोस्तों, ये लूपिंग वाली वायर को हम इस तरह से कोयल के नीचे वाले गैप से निकाल देंगे ताकि ये ज़्यादा ऊपर ना जाए और ये बॉडी में टच ना हो। कुछ इस तरह से अंदर से निकालेंगे इसे। देखिए दोस्तों, ये हमारा कोयल बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इस कोयल को हम चेक करेंगे और इसे वार्निश भी करेंगे। देखिए दोस्तों, कोयल को हम सीरीज लैम्प के सहारे चेक करेंगे ये कोयल ठीक है ना नहीं है। ये जो हमने येलो रखे हैं रनिंग वाला और ये ब्लैक 2 स्टार्टिंग वाला। तो चलिए हम ये येलो में लगा के देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमारा कोयल बिल्कुल सही बना है। ये बॉडी भी चेक करते हैं, बॉडी भी नहीं है। और स्टार्टिंग वाला भी हमारा ये कोयल ठीक बना है। ये तो हो गया दोस्तों हमारे 4 वायर वाली हमारी ये कोयल। हम 3 वायर का भी बनाते हैं दोस्तों। अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगे आप लोग कमेंट करें, मैं 3 स्पीड वाला भी बना के दिखाऊंगा और 3 तार में भी बना के दिखाऊंगा। दोस्तों वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। थैंक यू।